एक समय की बात है। एक रंग बिरंगा कार्टून शहर था। उस शहर के घर छोटे छोटे थे, छतों पर फूल लगे रहते थे और हवा में हमेशा मिठास घुली रहती थी। उसी शहर में रहता था एक प्यारा सा बच्चा, आरव। आरव लगभग 10 साल का था। उसकी आंखें बड़ी बड़ी थी। वो टोपी पहनना पसंद करता था और उसे आसमान देखना बहुत अच्छा लगता था। आरव के पास खिलौने तो बहुत थे, लेकिन उसका कोई सच्चा दोस्त नहीं था। इसलिए वो हर शाम अपनी छत पर बैठकर चुपचाप आसमान को निहारा करता था। एक दिन आरव छत पर बैठा था कि अचानक उसे पंखों की आवाज सुनाई दी। फड़फड़ फड़फड़। उसने ऊपर देखा, एक नीला सा प्यारा पंछी लड़खड़ाते हुए उसकी छत पर आकर गिर पड़ा। उसका एक पंख थोड़ा घायल था। आरव घबरा गया, लेकिन फिर धीरे से बोला, डरो मत, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा। पंछी ने अपनी चमकती आंखों से आरव को देखा, जैसे वो उसकी बात समझ गया हो। आरव पंछी को धीरे से उठाकर अपनी बैल्कनी में ले आया। उसने रुई, साफ पानी और थोड़ा सा दाना रखा। आरव मुस्कुराकर बोला, मैं तुम्हारा नाम नीलू रखता हूँ। पंछी ने खुशी से चों चों की आवाज निकाली। उसी पल से दोनों के बीच दोस्ती शुरू हो गई। उस रात आरव बहुत खुश था। पहली बार उसे लगा कि अब वो अकेला नहीं है। दिन बीतने लगे। नीलू धीरे धीरे ठीक होने लगा। कभी वो आरव के सिर पर बैठ जाता, कभी उसकी किताबों के बीच छिप जाता और कभी खिड़की पर बैठकर उसे स्कूल से आने का इंतजार करता। आरव रोज घर आते ही कहता, नीलू मैं आ गया। अब आरव के चेहरे पर हमेशा मुस्कान रहने लगी थी। एक दिन नीलू खिड़की पर बैठकर दूर आसमान की ओर देखने लगा। आरव ने पूछा, क्या तुम्हें अपना जंगल याद आता है? नीलू चुप रहा, लेकिन उसकी आंखों में उदासी थी। आरव की कल्पना में एक सुंदर दृश्य उभरा। हरा भरा जंगल, ऊंचे ऊंचे पेड़, बहती नदी और बहुत सारे पंछी। आरव समझ गया कि नीलू का असली घर वहीं है। अब नीलू पूरी तरह ठीक हो चुका था। वो फिर से उड़ सकता था। आरव का मन भारी हो गया। उसने धीमी आवाज में कहा, तुम्हें जाना होगा ना? नीलू ने प्यार से आरव के गाल को छुआ। अगली सुबह आसमान बिल्कुल साफ था। आरव नीलू को छत पर ले गया। उसने कहा, नीलू अब तुम आजाद हो। अपने परिवार के पास लौट जाओ। मैं तुम्हें हमेशा याद रखूंगा। नीलू उड़ने लगा। फिर वो थोड़ी देर के लिए वापस आया और आरव के हाथ में एक नीला पंख गिरा दिया। ये दोस्ती की निशानी थी। कुछ दिनों बाद आरव फिर छत पर बैठा था। तभी उसने जाना पहचाना स्वर सुना, चू चू। ऊपर देखा तो नीलू था, अपने साथ कई और पंछियों को लेकर। आरव खुशी से हंस पड़ा। अब वो जान गया था